अंगूर की बेल पर एक सफेद कबूतर ने घोंसला बनाया था। वो अपने नन्हे बच्चों के साथ बड़े प्यार से रहता था। कुछ ही दिनों बाद एक हरा तोता आया और उसी पेड़ की दूसरी डाल पर अपना छोटा सा घोंसला बना लिया। अंदर अंडे थे। एक दिन कबूतर दाना लेने गया था कि अचानक तेज बारिश शुरू हो गई। उसके बच्चे घोंसले में अकेले थे। तभी तोता उड़कर आया और अपने पंखों से कबूतर के बच्चों को ढक लिया। उन्हें भीगने नहीं दिया। लेकिन तभी एक तेज तूफान आया और उसकी वजह से तोते का घोंसला हिल गया। उसके सारे अंडे नीचे गिरकर टूट गए। कबूतर लौटा तो तोते ने सब कुछ बताया। कबूतर की आंखों में आंसू आ गए। उसने तोते को गले लगा लिया। प्यारे तोते के लिए एक लाइक तो बनता है भाई।